हम में से बहुत से लोग रोज अपनी उंगलियां क्रैक करते हैं, लेकिन सवाल यह है, क्या ये आर्थराइटिस का सबब बनता है? सबसे पहले समझना जरूरी है कि फिंगर जॉइंट के अंदर असल में होता क्या है। जब हम उंगलियां क्रैक करते हैं, जॉइंट के अंदर मौजूद गैस बबल्स अचानक बर्स्ट हो जाते हैं। इसी बबल के टूटने से वो आवाज आती है, ना कि हड्डी टूटने से। आर्थराइटिस असल में जॉइंट की कार्टिलेज के घिसने और इन्फ्लामेशन की वजह से होता है। मेडिकल साइंस के मुताबिक फिंगर क्रैकिंग और आर्थराइटिस का कोई डायरेक्ट लिंक साबित नहीं हुआ। कई सालों की रिसर्च ने यह कंफर्म किया है कि क्रैक करने वालों में आर्थराइटिस ज्यादा नहीं होता। हाँ, बहुत ज्यादा और फोर्स के साथ क्रैक करना टेम्परेरी वीकनेस पैदा कर सकता है। बेहतर है कि आप अपने हाथों को स्ट्रेच करें और उनका ख्याल रखें। तो सच यह है, फिंगर क्रैकिंग एक मिथ है, आर्थराइटिस की वजह नहीं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और साइंस के मिथ्स के लिए चैनल को फॉलो करें।